अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज जिस वर्ड के बारे में पढ़ेंगे वो है आर। आर आर साउंड है इसकी र र र र रैट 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 र रैबिट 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 र रेन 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 रेन। लफ्ज है ये आर, साउंड है इसकी र र रैट र रैबिट रेन। लफ्ज है ये आर, साउंड है इसकी र र रिंग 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 र रैबिट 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 र रेन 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 र लफ्ज है ये आर, साउंड है इसकी र र। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह आपको अपनी नेमती रहमती बरकत अता फरमाए। अल्लाह हाफिज।